बोला जो लड़की सिर्फ लड़की को या फीमेल फीमेल को ही ट्रेन करे तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन ऐसा नहीं है। आज के डेट में फीमेल भी जितने भी मेल बॉडी बिल्डर उन्हें ट्रेन कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं है, और अच्छे लेवल बॉडी बिल्डरों को ट्रेन कर रहे हैं, तो वो कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर जो छोटे जिम है वहाँ पे हाँ ये कह सकते हैं, जो अगर फीमेल ट्रेनर है तो फीमेल को ही ट्रेनिंग दे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। लेकिन जिस तरीके से गाज़ियाबाद में प्रशासन ने कहा है कि अगर आप अपने जिम में ट्रेनर को रख रहे हैं तो उसका पुलिस वेरिफिकेशन होना चाहिए और आईडी कार्ड आपको पहनना हमेशा मैंडेटरी। देखो वो तो मैंडेटरी हो, आप चाहे किसी भी फील्ड में जाओ। देखो आज की डेट में क्या वो तो ज़रूरी है, किसी भी फील्ड में जाओगे तो क्या आईडी कार्ड तो, अगर आप जॉब भी करने जाते हो तो वहाँ पे भी आपका एक आइडेंटिटी और एक आई कार्ड आपका बनता है।